हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका टेक इन हिंदी यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको यह बताने वाला हूं कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप अपने फ़ोन में रिंगटोन लगाना चाहते हैं जो कि जब आपका फ़ोन आए तो आपका फ़ोन आपके नाम या आपके मनपसंद नाम के रिंगटोन को बजाए। जैसे मान लीजिए किसी का नाम है रुपेश, तो रुपेश प्लीज़ पिकअप द फ़ोन करके आपका रिंगटोन बजे जब आपका फ़ोन आए। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत होगा। तो फ्रेंड्स, उस एप्लीकेशन से के पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए पसंद आता है तो, और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और फ्रेंड्स, जियो टीवी या फिर जियो सिनेमा अगर आप अदर सिम में यूज़ करना चाहते हैं, या फिर नेटफ्लिक्स बिना सब्सक्रिप्शन के प्रीमियम उसका वर्जन जो होता है वो फ्री में यूज़ करना चाहते हैं, तो मेरे पिछले वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वो एप्लीकेशन को हम देखते हैं कि कैसे वो वर्क करता है। तो अगर ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है तो मेरे डिस्क्रिप्शन में वो लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। तो फ्रेंड्स, यही है वो एप्लीकेशन, मैं इसे ओपन करता हूँ। फ्रेंड्स, ओपन हो रहा है ये एप्लीकेशन। यहाँ पे लिखा हुआ है माय नेम रिंगटोन। परमिशन आपको अलाउ कर देना है, क्रिएट नाउ। फ्रेंड्स, यहाँ प्रेफिक्स कुछ भी चुन लीजिए, हे हाय हेलो जो होता है नाम के पहले। यहाँ पे मैं लिखूँगा रुपेश। प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। हेलो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ लिखा है रुपेश प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। आप प्रेफिक्स कुछ भी सुन सकते हैं। मैं व्हाट्सअप लगा देता हूँ। वॉल्यूम आप थोड़ा कम ही कर दीजिए। यहाँ प्ले करके आप देखिए। What's up, Rupesh? Please pick up the phone. Your phone is ringing. Please answer the phone. फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मैंने ये प्ले किया है। फिर से मैं प्ले करता What's हूँ। up, Rupesh? Please pick up the phone. Your phone is ringing. Please answer the phone. मैं अब प्रेफिक्स को दूसरा सेलेक्ट करके देखता हूँ। हे पे मैं ट्राई करता हूँ एक बार। Hey, Rupesh, please pick up the phone. Your phone is ringing. देखिए फ्रेंड्स, Please ये answer the 100% phone. वर्क कर रहा है मोबाइल में। अगर आप इसे रिंगटोन बनाना चाहते हैं तो आप सेव पर क्लिक करें। ये रिंगटोन आपकी गैलरी में या फिर फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगा और फिर वहाँ से आप इसे सेट कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ आ गया सेट एज रिंगटोन। तो मैं ये रिंगटोन नहीं लगाना चाहता हूँ। आप इसी तरह कोई भी इसमें टाइप कीजिए। अगर आपका नाम कोई दूसरा है तो आप यहाँ टाइप करके अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये वीडियो? तो अगर आपको अच्छा लगा है वीडियो तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।